हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड आई एम निकी फ्रॉम निकीज फैशन। और आज का वीडियो है ऑन पार्ट 2 जो कि है फ्रॉम मिंत्रा ज्वेलरी सेट का हॉल मैं कर रही हूँ उसके ऊपर। और चलो इसमें देख लेते हैं कि फटाफट मैंने कौन सी ज्वेलरी सेट्स ऑर्डर की है। और इसमें मैं आपके साथ जवेरी पर्ल्स का एक ज्वेलरी सेट का रिव्यू करूँगी और प्रियासी का, और ये भी मुझे काफ़ी अच्छे प्राइस में मिल गए थे। बट बिफोर स्टार्टिंग विद द रिव्यू गाइज, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माय चैनल। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को भी हिट कर दीजिएगा सो दैट मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिलती रहे। सो लेट्स स्टार्ट। सो जो फर्स्ट ज्वेलरी सेट मैंने ऑर्डर किया है वो है फ्रॉम जवेरी पर्ल्स, और उसका पिक भी मैं यहीं के स्क्रीन पर शेयर कर दूंगी। और इसे मैंने सिर्फ 411 का परचेज़ किया है इन सेल। वैसे तो इसकी MRP 1900 थी। सो चलो देख लेते हैं कि कैसा है। सो जो ज्वेलरी सेट मुझे इस तरह की प्लास्टिक केस में रिसीव हुआ है, और ये इस तरह का लॉन्ग नेकलेस है जिसमें ये वाइट पर्ल्स है। बहुत ही सिंपल है, इतना ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें, बट बहुत ही अच्छा लग रहा है ये। और आप देख सकते हैं ये गोल्ड प्लेटेड और कुछ इस तरह की डिज़ाइन हो रही है इसमें बीच में। और इसमें अलग से कुछ भी स्टोन वर्क या कुछ नहीं है, बस इस तरह का एक बड़ा सा पेंडेंट है इसमें बीच में। और सिंपल ये वाइट पर्ल्स, और क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। और पीछे थ्रेड है एडजस्टेबल, तो आप आपके अकॉर्डिंग आपको जितना रखना है आप उतना रख सकते हैं। सो ये तो हुआ नेकलेस। अब इसी के साथ जो हमें इयररिंग्स रिसीव हो रही है, ये इस तरह की बहुत ही छोटी सी पिकॉक के डिज़ाइन में इयररिंग्स है, और बहुत ही छोटी है पर बहुत ही अच्छी लग रही है। काफ़ी अच्छी क्वालिटी है इनकी। और जैसे कि नेकलेस काफ़ी हैवी और काफ़ी लॉन्ग है, सो उसके मुकाबले इन्होंने ये छोटी इयररिंग्स दी है, सो काफ़ी अच्छी लग रही है ये। सो ये तो हुआ फर्स्ट ज्वेलरी सेट। और जो सेकंड ज्वेलरी सेट है वो मैंने फ्रॉम ब्रांड प्रियासी ऑर्डर किया है, और इस तरह की कार्डबोर्ड पैकेजिंग में आई है। उसका पिक भी मैं यहीं के स्क्रीन पर शेयर कर दूंगी। और इसकी MRP थी 1500, बट आफ्टर डिस्काउंट मुझे ये सिर्फ 618 का पड़ा था। सो कुछ इस तरह का रिसीव हुआ है मुझे कार्डबोर्ड पैकेजिंग में। और कुछ इस तरह का नेकलेस है ये गोल्ड में, और फिर ऑफकोर्स आर्टिफिशियल है ये, और गोल्ड कलर में, और इस तरह का स्टोन इसमें लगे हैं। और ये पिंक एंड ग्रीन कलर के इसमें बीड्स है। कुछ इस तरह का है ये, ज़्यादा लॉन्ग नहीं है, शॉर्ट है। ये इस तरह फिट हो जाएगा नेक में, और काफ़ी अच्छे लगते हैं इस तरह के सेट भी, ज़्यादा हैवी नहीं रहते हैं ये। और ये इस तरह की फोल्डेबल है, इसकी भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है। और यूजुअली सारे आउटफिट्स के साथ, और जो भी हम ट्रेडिशन आउटफिट्स पहनते हैं उनके साथ, स्पेशली लहंगा और साड़ी, उनके साथ काफ़ी अच्छे लगेंगे ये। सो ये इस तरह का नेकलेस है, और इसी के साथ कुछ इस तरह की इयररिंग्स मुझे रिसीव हुई है। इसमें वाइट कलर के एंड देन ये पिंक कलर के, ग्रीन कलर के ये स्टोन्स है, और गोल्ड में है, और ज़्यादा भी बड़े नहीं हैं, ये मीडियम साइज़ है। और काफ़ी अच्छी है इसकी क्वालिटी, काफ़ी अच्छा लग रहा है ये। और इसी के साथ मुझे मांग टीका भी रिसीव हुआ है, जो कि ये भी काफ़ी प्यारा लग रहा है। ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा। मुझे स्पेशली छोटे मांग टीका अच्छे लगते हैं बिकॉज़ मेरा फोरहेड थोड़ा छोटा है उसके हिसाब से, और ज़्यादा हैवी भी नहीं लगता है। सो काफ़ी अच्छा लग रहा है ये, इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। सो आई थिंक अच्छा है ये, बट आई नो लाइक कुछ लोगों को थोड़ा ये एक्सपेंसिव लग रहा हो बिकॉज 618 में मैंने परचेज़ किया है। और इस तरह के सेट हमें इजीली लाइक 300 और 500 के रेंज में बीच में मिल जाते हैं। सो बट यार थोड़ी इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, अच्छा लग रहा है। अगर आपको परचेज़ करना है तो आप भी इसे परचेज़ कर सकते हैं। इन दोनों के जो लिंक है ज्वेलरी सेट के, मैं मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, सो आप वहाँ जाके परचेज़ कर सकते हैं। और अभी एक बार देख लेते हैं कि ज्वेलरी सेट पहनकर कैसे लग रहे हैं।
सो गाइज़ आपने देख ही लिया इन ज्वेलरी सेट्स को और बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, बहुत ही अच्छे डील में मुझे मिल गए। और आई होप आपको मेरा आज का वीडियो भी उतना ही अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा है तो लाइक दिस वीडियो एंड शेयर दिस वीडियो विथ योर फैमिली एंड फ्रेंड्स, एंड ऑल्सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माई चैनल निकीज़ फैशन। टिल देन टेक केयर गाइज, आई विल सी इन माई नेक्स्ट वीडियो। बाय।